हे गाइस, स्वागत है आपका मेडिकल जानकारी में। आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं दोस्तों 5 ऐसी बेस्ट मेडिसिन के बारे में जो आपको कोल्ड में, कफ में और एंटी एलर्जिक में बहुत ही ज़्यादा बेस्ट रिजल्ट देने वाले हैं। अगर आपको नॉर्मल ही जैसे सर्दी खांसी जुकाम हो जाता है तो उन कंडीशन के लिए बहुत ही बेस्ट मेडिसिन है। आप इनका यूज़ बेझिझक होके कर सकते हैं, लेकिन डोजेज होती है एक बार अपनी फार्मेसी से कंसल्ट भी ज़रूर कर लीजिएगा। तो आगे वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। चैनल पर नए हो आप तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और सब्सक्राइब के साथ बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा ताकि जब भी हम नई वीडियो अपलोड करें तो सबसे पहले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो आगे देखते हैं दोस्तों कौन कौन सी वो मेडिसिन होती है। तो गाइस, जो फर्स्ट मेडिसिन हमने लिया है इसमें कोल्ड कफ के लिए, तो दोस्तों वो टैबलेट आती है सिनरिस्ट न्यू टैबलेट के नाम से आपको देखने को मिल जाती है, जिसमें कीमत होता है 91 रुपये। 15 गोली का ये इस प्रकार का स्ट्रैप देखने को मिलता है। सेंचुर फार्मा का एक एथिकल टैबलेट देखने को अवेलेबल हो जाता है। इसमें जो इंग्रेडिएंट देखने को मिलते हैं वो होता है पैरासीटामोल, दूसरा होता है फेंडाफिनामाइन और तीसरा जो होता है वो क्लोरोफिनामाइन होता है। पीसीएम के बारे में आप लोग जानते हैं, जो इसमें 500 mg होता है, जो एक एंटीपायरेटिक होता है, पेन किलर होता है एंड रिलीफ के लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल होता है। फेंडाफिलिन जो होता है दोस्तों कोल्ड बंद नाक जैसे सर्दी जुकाम के लिए बहुत ही अच्छा इसका रिजल्ट देखने को मिलता है। और क्लोरोफिनामाइन एक एंटी हिस्टामाइन ड्रग्स होता है, एंटी एलर्जिक ड्रग्स होता है, यानी कि जैसे नोज़ी बह रही है या फिर तेज फीवर हो रहा है तो इन कंडीशन में क्लोरोफिनामाइन मेलेट का बहुत ज़्यादा यूज किया जाता है। और कॉमन कोल्ड सर्दी खांसी नाक बहना जैसी कंडीशन के लिए आप सिनरिस्ट टैबलेट का बहुत ही अच्छे से यूज़ भी कर सकते हैं। दूसरी टैबलेट की बात करते हैं तो दोस्तों ये हमारे पास है चेस्ट एंड कोल्ड के नाम से। ये भी आपको आसानी से मेडिकल स्टोर में मिल जाएगा। 40 रुपये का 10 टैबलेट्स देखने को मिलता है। ये दोस्तों सिप्ला का एक जेनेरिक फार्मूला है, लेकिन इसके रिजल्ट जो होते हैं काफ़ी कमाल के देखने को मिल जाते हैं और थोड़ा बहुत डिस्काउंट के साथ आपको ये आसानी से मिल भी जाएगी। ये दोस्तों ये भी शेड्यूल एच के ड्रग्स होते हैं। जो भी मैं आपको बता रहा हूँ सारे के सारे शेड्यूल एच के ड्रग्स होंगे, जिसको आपने एक बार डॉक्टर के प्रिस्क्राइब के साथ ही यूज़ में लाना चाहिए। इसमें जो इंग्रीडियंट्स की बात करते हैं तो इसमें आपको सिट्राजिन आता है, फेनाफिलमाइन आता है एंड पैरासीटामोल देखने को मिल जाता है। सिट्राजिन जो इसमें आपको देखने को मिलता है 5 mg का, फेनाफिलमाइन मिलता है 10 mg का और पीसीएम जो मिलता है वो 325 mg का होता है। पीसीएम थोड़ा इसमें कम होता है, लेकिन इसके कमाल का रिजल्ट भी देखने को बहुत ही बढ़िया से इसका देखने को मिल जाता है। आपका सिट्राजिन एक एंटी एलर्जिक एंड एंटी हिस्टामाइन ड्रग्स होता है, जैसे कि इसमें आपको क्लोरोफेनामाइड देखने को मिलता है जो एक एंटी हिस्टामाइन है, तो इसके हिसाब से इसमें यहाँ पर सिट्राजिन इन्होंने डाल रखा है, जो काफ़ी अच्छा एक एंटी हिस्टामाइन एंड एंटी एलर्जिक ड्रग्स होता है। जैसे कि कभी नाक बह रहा है, छींक आ रही है, आंखों से पानी आ रहा है, आंखों में रेडनेस हो रही है, तो इन कंडीशन में चेस्ट एंड कोल्ड का आप आसानी से यूज़ कर सकते हैं। या फिर अगर कभी बुखार भी आ रहा है, बंद नाक हो रही है, तो सभी कंडीशन के लिए आप इन दवाई का आसानी से यूज़ में ला सकते हैं। तीसरा टैबलेट की बात करते हैं तो दोस्तों ये आती है हमारे पास शुडीन कोल्ड के नाम से। ये भी दोस्तों एक एथिकल टैबलेट आती है, जो एम्बीबायोटिक का एक एथिकल प्रोडक्ट होता है। इसका कीमत भी दोस्तों 5 रुपये का एक गोली देखने को मिलता है, यानी 50 रुपये तक का ये स्ट्रिप देखने को मिल जाता है। आपको यहाँ पर 49 है, तो इस प्रकार के पैकिंग में आपको इजीली मिल जाता है। शुडीन कोल्ड के नाम से ही होता है। इसके इंग्रेडिएंट्स की बात करते हैं तो इसमें पीसीएम 500 होता है, फेनाफिलमाइन होता है और डेफिनामाइन होता है जो एक एंटी हिस्टामाइन है, और कैफीन होता है। इसका प्लस पॉइंट एक होता है, इसमें कैफीन जैसे साल्ट भी देखने को मिलता है, जो थोड़ा बहुत हाई पेन किलर हो गया, हेडेक वगैरह के लिए बहुत ही अच्छे इसके फ़ायदे होते हैं। बाकी इनके सबके फ़ायदे सेम होते हैं। फेनाफिलमाइन की बात कर लेते हैं, उसमें 5 mg में होता है, जैसे कि आपको बंद नाक सर्दी खांसी जुकाम में होता है। आपका डेफिनामाइन होता है एक एंटी हिस्टामाइन होता है, नाक बहना उल्टी आना, जैसे बहुत ज़्यादा तेज़ फीवर हो रहा है, हाई ग्रेड फीवर हो रहा है, बुखार बहुत ज़्यादा हो रहा है, बहुत ज़्यादा बुखार के साथ सर दर्द हो रहा है, तो इसको आप आसानी से यूज़ कर सकते हैं। बेस्ट टैबलेट है जो इस वीडियो में आपको सारे के सारे बता रहा हूँ। चौथा जो मेडिसिन हमने लिया है इसके बारे में आपने ज़रूर सुना होगा, जिसका नाम है विक्स एक्शन 500, जो काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल होता है। पीएनजी का आता है और एथिकल टैबलेट के साथ देखने को मिलता है। इसका कीमत भी लगभग 5 रुपये का एक गोली ये देखने को मिल जाता है दोस्तों। इसके इंग्रेडिएंट्स की बात करते हैं तो इसमें भी लगभग सेम ही इंग्रेडिएंट होते हैं, जैसे कि पीसीएम, डेफ्लाफिरमाइन जो एक एंटीहिस्टामाइन है, फेनाफिलमाइन होता है और साथ में कैफीन देखने को मिल जाता है। मुख्य यूज़ जो कैफीन का होता है दोस्तों, इन दवाइयों के पावर को जो होता है इंक्रीज़ कर देता है, जिसकी वजह से ये ज़्यादा काम करते हैं। यानी अगर आपको सर्दी हो रही है, बंद नाक हो रहे हैं, सर दर्द हो रहा है, बहुत ही ज़्यादा सर दर्द जैसे नाक बहना हो रहा है, छींके आ रही है, तो विक्स एक्शन 500 भी काफ़ी ज़्यादा उपयोगी होता है। ये सारी की सारी मेडिसिन जो होती है आपकी कोल्ड कफ में बहुत ही बेस्ट रिजल्ट देखने के मिल जाएंगे। आप इनका यूज़ बिल्कुल ही कर सकते हैं, इनका आपको कोई भी समस्या नहीं होती है। थोड़ा बहुत जो होता है वो साल्ट का क्वांटिटी का फ़र्क हो जाता है, जैसे इसमें आपको मिलता है आपका पीसीएम 500 है और फेनाफिलमाइन 25 mg है और 5 mg है, और कैफीन जो होता है 30 mg होता है। लेकिन शुडीन कोल्ड में जो कैफीन होता है वो आपको 30 mg ही होता है।
तो इन कंडीशन में आप विक्स एक्शन 500 का बहुत ही ज़्यादा यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों सभी मेडिसिन की मैंने अलग अलग वीडियो भी बनाई हुई है, आप चाहें तो आई बटन में देख लीजिएगा या फिर हम लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे। तो दोस्तों नेक्स्ट जो मेडिसिन है, पाँचों मेडिसिन के बारे में आपने काफ़ी ज़्यादा सुना होगा, जो बहुत ही ज़्यादा है डीकोल टोटल के नाम से आपने आसानी से उपलब्ध हो जाता है। इन्होंने यहाँ पर मेंशन भी कर रखा है ब्लैक नॉइड, हेडेक, बॉडी पेन, सोर थ्रोट के लिए काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया जा सकता है। और इसका कीमत जो होता है दोस्तों 85 रुपये होने, यानी 12 गोली का 85 रुपये आपको देखने को मिल जाता है, जो 6 गोली आपको 20 से 22 रुपये की आसानी से उपलब्ध हो जाती है। कुछ इस प्रकार के आपको देखने को मिल जाता है, ये आपको बता देता हूँ। कुछ इस प्रकार की पैकिंग में होता है। 6 गोली का इसका एक स्ट्रिप माना जाता है, यानी आपको देख रहे हैं 21 रुपये की आपको 6 गोली आसानी से उपलब्ध हो जाएगी। इंग्रेडिएंट्स की बात कर लेते हैं, इसमें भी आपको पीसीएम 500 mg मिलता है, कैफीन 32 mg और फेनाफिनमाइन मिलता है 10 mg का। इसमें से 3 इंग्रेडिएंट होते हैं। पीसीएम जैसे मैंने आपको बताया है एंटीपायरेटिक है, फीवर के लिए यूज़फुल होता है, पेन के लिए यूज़फुल होता है, और कैफीन जो होता है इन दवाइयों की उपलब्धता को ज़्यादा देर बढ़ा देता है। अब जैसे इसमें कैफीन जो होता है वो 32 mg देखने को मिलता है, और साथ में जो फेनिलफ्रेमाइन होता है वो 10 mg होता है। फेनिलफ्रेमाइन 10 mg आपको देखने को मिलता है चेस्टन गोल्ड में, आपका सिनरिस्ट में, और आपका जो सुडीन कोल्ड में होता है 5 mg होता है, और विक्स एक्शन 500 में भी 5 mg देखने को मिलता है। 3 टैबलेट में आपको ये बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है, जो कोल्ड वगैरह के लिए बहुत ही बेस्ट रिजल्ट देखने को आपको मिल जाएगा। अगर आपके गले में दर्द हो रहा है, सूजन वगैरह जैसी कंडीशनें हो रही है, तो आप इन टैबलेट्स का आसानी से यूज़ कर सकते हैं, कोई भी आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। अगर आपको खांसी भी हो रही है तो आप टॉरेक्स एक टैबलेट आती है, आप इसका यूज़ कर सकते हैं। साइड इफ़ेक्ट की बात कर लेते हैं इन सभी टैबलेट की। दोस्तों आपको उल्टी, मितली जैसी कंडीशन हो सकती है, और नींद आने की कंडीशन जरूरी हो सकती है, क्योंकि एंटी एलर्जिक ड्रग्स होते हैं, एंटी हिस्टामाइन ड्रग्स होते हैं, ये थोड़ा बहुत नींद सुस्ती आने की जैसी कंडीशन हो जाती है। प्रिकॉशन की बात कर लेते हैं, तो आपको डॉक्टर के बिना पर्चे के इसका यूज़ नहीं करना चाहिए। जब तक आपको डॉक्टर रिकमेंड ना करें तब तक इसका बिल्कुल भी यूज़ ना करें, या फिर अपने फार्मासिस्ट से इनके बारे में कंसल्ट भी ज़रूर कर लीजिए। अब डीकोल टोटल जैसे विक्स एक्शन 500 है, ये आपको OTC प्रोडक्ट है, मतलब ओवर द काउंटर कहीं पर भी मिल जाएगा। इनका टीवी पे भी आपने ऐड देखा होगा, तो आसानी से आप इन मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। बेस्ट मेडिसिन है इस समय, जैसे बदलते मौसम हो रहा है, सर्दी जुकाम हो रहा है, नाक बह रही है, या फिर आपको सर्दी वगैरह हो रही है, तो आप इन टैबलेट का आसानी से यूज़ में ला सकते हैं। तो उम्मीद है आपको जानकारी सही लगी होगी। और डोजेज की बात मैं आपको बता दूँ, वैसे डोजेज के सामान्य जो डोज है आपको 6 घंटे में एक बार इनका ले सकते हैं, यानी दिन में 4 बार भी ले सकते हैं और 3 बार भी इसका यूज़ कर सकते हैं। तो इस प्रकार से आप इन टैबलेट्स का यूज़ में ला सकते हैं। तो गाइज़ आज की वीडियो में फिलहाल इतना ही था। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हो आप तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो मिलते हैं फिर नई वीडियो में। ओके बाय, टाटा एंड थैंक यू फॉर वॉचिंग।